أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، وبالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله. طالب كل طالب مطلوب كل طالب، إمام المشارق والمغارب، علي بن أبي طالب أمير المؤمنين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، فقد قال الله في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام حمد و ثنا اس باری حق کے لیے کہ جو میرا اور آپ کا تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، وہ مالک حقیقی جو میری اور آپ کی شہرک سے زیادہ قریب. آج کا یہ دن کہ جو بہترین دنوں میں سے ایک دن ہے، تمام شیعان حیدر کرار کے لیے وہ دن کہ جو میری اور آپ کی عصمت کا باعث بنا. عزادار امام، یہ وہ دن ہے کہ جس دن کے لیے میں کہوں تو امام موسیٰ کاظم نے بڑی ریاضتیں کی ہوں گی. عزادار معصوم، یہ وہ دن ہے کہ اس دن ایک ایسی بہن کے بھائی کا اس کائنات میں آنا ہوا جس کی زیارت گویا شہزادی فاطمۃ الزہرا کی زیارت کے مانند ہے. بطال معصوم، یہ وہ معصوم ہے کہ جس کے رسول برحق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ان کی زیارت کرنے والے کے اوپر پروردگار عالم جنت کو واجب کرا دیتا. سب واقف ہیں ان کے بے شمار ایسے ناموں سے کہ جن کو میں اور آپ کبھی ضامن آہو، کبھی مولا امام روضہ، کبھی ان کو ہم خراسان کا وارث، کبھی مشہد کا وارث، کبھی کسی امام کا وارث کہتے ہیں تو کبھی کسی امام کا. پریشانی آ جائے، بیماری آ جائے، تو شفا کا در ہے تو فقط رضا کا در ہے. عزیزان معصوم، یہ عشرا کہ جو پہلی ذقت سے شروع ہوتا ہے اور آپ کا 10 ذقت یعنی 11 ذقت تک چلتا ہے، یہ پورے عشرے کو عشرۂ کرامات کہا جاتا ہے. اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ پہلی کو ایسی قیامت ہے کہ جسے بی بی معصوم قوم قرار دیا گیا. جو فاطمہ ہے، رضا کی بہن ہے، موسیٰ کاظم کی بیٹی ہے، وہ ایسی کی بیٹی کہ جس کے بابا کو باب الحوائج کہا گیا اور اس کے در پر دعائیں روا ہو جاتی ہیں. ایسا حسین منظر ہوتا ہے شہزادی قوم کے روزے پر کہ دیکھ کے آنکھیں خیرہ ہو جائیں. عزیزان معصوم، یہ ایسا مقام ہے شہزادی کا کہ جس کو مانند فاطمۃ الزہرا کہا گیا. کہا گیا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ شہزادی فاطمۃ الزہرا کی زیارت کر لے تو شہزادی بی بی معصوم قوم کی زیارت کر لے. اور یہ وہ بی بی ہے کہ جس کے بھائی نے مدینے سے سفر کیا تھا، کس کے کہنے پہ، کس کے بلانے پہ؟ مامون رشید کے. اس کے بعد اس بہن نے سفر کیا تھا. دونوں بہن بھائی ساتھ مل تو نہ سکے، لیکن دنیا کے لیے بہن اور بھائی کی ایک بہترین مثال قائم کر گئے. عزیزان معصوم، اتنی حسین ہستیاں ہیں کہ ان کے بارے میں میں اور آپ تو بیان ہی نہیں کر پائیں گے. عزیزان معصوم، امام خود ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم سے، یہ حدیث قدسی ہے کہ مالک یہ فرما رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، جو اس میں آ گیا وہ نجات پا گیا. اور یہ حدیث مولانا نے کس وقت بیان فرمایا؟ یہ حدیث مولا نے اس وقت بیان فرمایا جب مامون رشید نے مولا کو بلوایا. اور کس وقت بلایا؟ جب اس کے دربار میں رہنے والے وزیر نے یہ کہا کہ ایک ایسا معصوم زادہ موجود ہے، ایک ایسا امام زادہ موجود ہے کہ جسے تم شاید جانتے بھی نہیں ہو. آپ سب اس حدیث سے واقف ہیں کہ جو وقت کے امام کی معرفت کے بغیر مرا، گویا جہالت کی موت مر گیا. غزال معصوم، وہ بھی جاہلی تو تھا. مامون رشید نے کہہ بھیجا، میں تو نہیں جانتا. کہا، آپ کو معلوم نہیں وہ اتنے بڑے امامزادے ہیں، اتنے بہترین ہیں علم و فضل میں، اتنے زیادہ ہیں کہ جو ان کی طرف دیکھ لیتا ہے گویا ان کا گرویدہ ہو جاتا ہے. کہاں رہتے ہیں؟ کہا، مدینے میں رہتے ہیں. اب مامون رشید کو پریشانی لاحق ہوئی. اس نے کہا کہ جاؤ
और जाकर ये मेरा पैगाम भेज डालो कि मौला इमाम रज़ा को मामून रशीद ने बुलाया। यहाँ के में वक्त था तो बुलवा डाला और ये हुक्म सादर किया कि जब इमाम को लेकर चलो तो ऐसे रास्तों से लेकर आना कि जहाँ कुफ़ार के रास्ते हों, जहाँ पर रहने वाले कुफ़ार हों, कोई ऐसे इलाके से ना लाना कि जहाँ पर शिया रहते। खौफ उसे भी था कि मोहम्मद का जानशी है, जिस तरह मोहम्मद के दुश्मनों ने ये कहा था कि इनको देखना मत, इनके अंदर अजीब सा सहर है, खो जाओगे, इसकी बातों में खो जाओगे। बिल्कुल इसी तरह इमाम रज़ा के लिए बयान, मामून रशीद ने बयान किया। बस उनसे कहा कि लेकर आओ, देखो ख्याल रखना कोई शिया उनके रास्ते में ना आए। और कहा क्यों था? कहा इसलिए था कि देखो जो कोई भी हज के लिए जाएगा वो मदीने ज़रूर ज्यारत के लिए जाएगा, और अगर इनकी ज्यारत कर ली तो इनका घर विदा हो जाएगा, फिर मेरा और मेरी तमाम राया, मेरी हुकूमत सब बेकार हो जाएगी। अज़ार मासूम बुलवा भेजा तो तमाम मामूर किए गए थे हुकूमत की तरफ से, जब इमाम के सफ़र में उनके साथ उनके हम सफ़र बन गए तो मासूम के घर विदा हो गए। ज़ार मासूम जब इमाम आए ना, अकबर मैं बताती चलूँ कि जो मैंने आपसे हदीस कुदसी बयान की है ना कि कहते हैं कि परवरदिगार आलम ने बयान फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा किला है, जो इसमें आ जाए गोया निजात पा गया। इमाम अहमद हम्बली ये इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी दीवाने पर इसकी सनद खाली, इसकी जो सनद है वो पढ़ दी जाए तो उसे अफाका हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये मासूम दर मासूम, ये एक ऐसी हदीस है कि जिसमें कोई भी गैर मासूम मौजूद नहीं है। इमाम रज़ा ने कहा कि मेरे बाबा इमाम मूसी काज़िम से है, फिर उन्होंने कहा ये इमाम जाफर सादिक से है, इमाम जाफर सादिक ने कहा इमाम मोहम्मद बाकर से, इमाम मोहम्मद बाकर ने कहा इमाम अली ज़ैनुल्लिबा से, उन्होंने कहा इमाम हुसैन से, उन्होंने कहा इमाम हसन से, उन्होंने कहा मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब से, और उन्होंने कहा रसूल बरहक से, और रसूल बरहक ने परवरदिगार आलम से हदीस। तो कहा कि अगर फ़कत ये सनद किसी दीवाने पर, किसी बीमार पर पढ़ दी जाए तो उसे अफाका हो जाएगा। अज़र मासूम इतनी बेहतरीन हदीस अमारी में मौला को लाया गया था, और जब मौला ने यह हदीस बयान फरमाई, अमारी का पर्दा उठाया, यह हदीस बयान फरमाई, बयान फरमाने के बाद मौला ने पर्दा फिर गिरा दिया, कहा अमारी को आगे बढ़ा दो। जाहिर है जिसके चेहरे में इतना सुरूर हो, जिसके चेहरे में इतना सहर हो, उसकी आवाज़ में कितना सुरूर होगा। अज़ान मासूम जैसे ही मौला आगे बढ़े, उन्हें लिखने वाले जो लिख रहे थे एकदम से परेशान हुए, कहा आखिर ये है कौन कि जिसने इतनी मुस्तनद तरीन हदीस बयान की कि जिसमें एक भी गैर मासूम मौजूद नहीं। जब उन्होंने जब गुमान किया कि कोई भी गैर मासूम इसमें मौजूद नहीं है तो उस वक्त परेशान हुए, मासूम थे जानते थे, फौरन मासूम ने पर्दा उठाया और कहा कि तौहीद की कुछ शरायत हैं और तौहीद की शरायत में से एक शरायत मैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हूँ। अज़ान मासूम कितनी बेहतरीन तरीके से तौहीद का भी तारुफ़ कराया और साथ साथ अपना तारुफ़ करवाया कि वो कौन है। अब जैसे ही मामून के दरबार में आए, मामून कहता है कि मैं आपको अपना वली अहद मुकर्रर करना चाहता हूँ। मौलाना कहा मैं नहीं चाहता। नहीं मैं मुकर्रर करना चाहता हूँ, आप मना कर ही नहीं सकते। मौलाना अगर ज़बरदस्ती देना चाहता है तो मैं कुछ कह नहीं सकता, तो पूछता क्यों है? मौलाना कहा ठीक है, एक शर्त पे कबूल करूँगा कि देख मुझसे कोई फैसला नहीं करवाएगा। जब उसने ये बात मौलाना ने ये बात कही, उसने कहा मंजूर है। जैसे ही उसने कहा मंजूर है, मौलाना ने कबूल कर दिया। अज़ार मासूम मासूम के हर काम में हिकमत परवरदिगार आलम छुपी हुई होती है। दुरूद तुसी तो आप सबको याद होगा ना, क्या है दुरूद तुसी? जहाँ दावत नबविया का, सौलत हैदरिया का जिक्र है, इस्मत फातमिया का जिक्र है, शुजात हुसैनिया, हिल्म हसनिया का जिक्र है, तो वहीं पर हुजत रज़ाविया का भी जिक्र है। यानी ये वो है कि जिसे सबसे ज़्यादा मासूमों में सबसे ज़्यादा हुजत तमाम की है, ये वो है कि जिसने सबसे ज़्यादा मनाजरे किए हैं। क्या हुआ? तौहीद की वो हदीस बयान करना और ये बताना कि मैं तौहीद की शराइत में से एक हूँ, ये बताना यहाँ पर कि तू मुझे वली अहदी क्या देगा,
मैं तो खुद शरायत तौहीद में से एक शर्त हूँ। तेरी क्या औकात कि तू मुझे वली अहद बनाए या मुझे किसी शर्त का मुस्तहिक बनाए। अज़र मासूम, जो मैंने आपको बयान फरमाया ना हुजरत रज़विया, तो जितने मनाजरे मौला इमाम रज़ा के दौर में हुए इतने किसी के भी दौर में। किस तरह? बाकी इमामों को भी मौका मिला लेकिन इस तरह नहीं जिस तरह इमाम रज़ा को मिला। कहते हैं ना, दुश्मन के गढ़ में बैठकर अपनी तमाम तर बातों को बयान कर जाना एक हुनर हुआ करता है, और इमाम रज़ा ने वही किया। इतने बेहतरीन अंदाज में इन तमाम कामों की तकमील की है, इसका प्रचार किया है, ऐसे मनाजरे किए हैं कि जो मेरी और आपकी जहनों में समा जाए ना, तो मैं और आप तौहीद की राह से इधर उधर भटकने की कोशिश ही ना करें। अज़ान मासूम, जो लोग इमाम रज़ा के दौर से पहले आए, कोई अलविया कहलाए, कोई फातिमिया कहलाए, कोई बोहरी बिरादरी हो गई, कोई सी बिरादरी हो गई, लेकिन इमाम रज़ा के बाद कोई भी फ़िक्र शियाने हैदर कर्रार का नहीं बना। जो भी इमाम रज़ा तक मानता है वो इमाम रज़ा के बाद आखिरी हुज्जत को भी मानता है। एक मनाजरा मैं आपके सामने पेश करती चलूँ कि मामून रशीद का दरबार था। मामून रशीद ने सबको बुला डाला, कहा कि जालूत से उसको भेजा एक इनवाइट, दावतनामा भेज दिया कि तमाम तर आलिम दीन को जमा करो और तमाम तर फिक्र किए, तमाम उलमा को जमा करो। जितने सितारों को मानने वाले साबईन मौजूद थे उनको भी जमा करो। उनको जमा किया गया, तमाम हिंदू बरादरी थी, कुछ ईसाई थे, कुछ यहूदी थे, तमाम जो अपने आप में जिन्हें आप पोप कह लें, बड़े बड़े पादरी कह लें, उस तमाम जमा हो गए। इमाम को कहा गया कि इमाम को इसकी कानो कान खबर ना हो, वलीयत बना चुका है लेकिन कह दिया कि इमाम को कानो कान खराब ना हो। वो मासूम ही क्या कि जिसे गैब का इल्म ना हो, और मासूम को किसी तैयारी की ज़रूरत नहीं होती। वो मासूम जो भी इमामत का अगर दावा करें तो उसके लिए सबसे पहले यह है कि इमाम बनने वाला कभी भी ये नहीं कह सकता कि मैं इस सवाल का जवाब बाद में दूंगा या इस वक्त दूंगा, मुझे अभी मालूम नहीं है। वो शेर सुना है ना, हवाला याद नहीं है किताब सोचने दो, हवाला याद नहीं है किताब सोचने दो, कहाँ से पूछ रहे हो निसाब सोचने दो। अली की उम्र अली में कोई सवाल तोला कि जब अली ने कहा हो जवाब सोचने दो। तो ये भी तो वही अली है, ये कोई ऐसा थोड़ी है कि जिसे तैयारी की मुझे और आपकी तरह ज़रूरत पड़े, बिल्कुल नहीं। बहरहाल मामून रशीद ने कहला भेजा कि जाओ और महल से मेरे वली अहद को बुला लाओ। कब कहा? कि जब तमाम लोग मनाजरे के लिए उस जगह पहुंच गए और आ गए उस जगह, उसके दरबार में मौजूद हैं, तो उसने कहा कि जाओ और मेरे वली अहद को महल से बुला लो। अब जो दरबारी था जिसे हुक्म मिला था वो इमाम का चाहने वाला था, परेशान हाल सर पर दौड़ता हुआ इमाम के पास गया। कहा इमाम चलिए आपको मामून ने बुलाया है। तो इमाम ने कहा मामून ने बुलाया मुझे और परेशान तू है? तो कहते हैं मौला आपको मालूम है मामून ने आपसे मनाजरे के लिए बहुत सारे बहुत बड़े बड़े उल्मा और तमाम तर दीन फिक्र के लोगों को एक साथ जमा किया। मौला ने कहा तो क्या परेशानी है? कहते हैं मौला आपको पता है कि उसने बहुत बड़े बड़े दीन के लोगों को बुलाया। मौला ने कहा तुझे अपने इमाम के इल्म पे शक है? कहा नहीं मौला आप पे शक नहीं है। कहा फिर क्या परेशानी है? कहा मौला बस डरता ही हूँ कि मामून आप पर काबिज ना हो जाए। मौला ने कहा तू हमें कहाँ परखता है, तू क्या सोचता है? कहा मौला डरता ही हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि आप कोई मनाजरा हार जाए। कहा तूने अभी हमें जाना ही नहीं। वो इमाम ही क्या कि जो दुनियावी इल्म से आरास्ता ना हो, तू देखना कि मैं हर आने वाले को उसकी ज़बान के हिसाब से, उसकी किताब के हिसाब से जवाब दूंगा। और कहा कि मौला हम आपको देख पाएंगे? कहा मुझे ही नहीं बल्कि तुम जब ये मनाजरा हो जाए ना तो शक्ल मेरी नहीं बल्कि मामून की देखने वाली होगी। मौला चल दिया। अगर इस अंदाज में कहा जाए तो गलत ना होगा ना कि विलायत का अमामा सजाए,
विलायत का मामा सजाए और इस्मत की अबा ओढ़े, हाथों में तवल्ला की तस्बीह लिए, तबर्रा का डंडा लिए और मामून रशीद के दरबार में पहुंच पड़े। और जैसे इमाम आए, हुक्म ये था मामून का कि कोई खड़ा नहीं होगा अपनी जगह से। नाउज़ुबिल्लाह, इमाम की तौहीन चाहता था। लेकिन जैसे ही फर्जंद रसूल तशरीफ़ लेकर आए, तमाम लोग ताज़ीमन खुद ब खुद खड़े हो गए, यहाँ तक कि मामून भी अपना तख्त छोड़ कर खड़ा हो गया। मौला ने कहा कि मेरा मिंबर अपने तख्त से अलग हटा के लगा दे। हज़ार मासूम, मौला अपने मिंबर पर तशरीफ़ लेके गए। मौला बैठे, कहा मौला, अब मामून कहता है, ए अली रज़ा, ये लोग आपसे कुछ सवाल करने आए हैं। मौला ने कहा कि सवाल तुम करते हो पहले या मैं करूं? मौला जान चुके हैं कि मनाजरे के लिए आए हैं, यानी दूसरों को भी समझाना चाहते हैं कि मुझे पता है कि तुम लोग मुझसे मनाजरे के लिए आए हो। जैसे ही मौला ने ये कहा तो लोगों ने कहा, हम तो बहुत सारे हैं, लातादाद लोग हैं, आप ही पूछ लीजिए। परेशान तो हुए होंगे ना, वो शेर याद है ना जो अभी अभी बयान किया है कि क्या कहा था ना, और वो ये सोच रहे हैं कि इतना बड़ा दावा, अली के लिए भी तो लोग यही कहते थे, ये अपने ज़माने का अली है, वो नजफ का अली है या खुरासान का अली है, लेकिन है तो अली। बस जैसे ही मौला बैठे, उन्होंने कहा आप पहले सवाल करिए चूँकि हम लोग बहुत ज़्यादा हैं। मैंने कहा ठीक है, अगर तुम कहते हो तो मैं सवाल कर लेता हूँ। कहा हाँ जी, आप सवाल कीजिए। मौला ने कहा बताओ तुम में से किससे करूँ? कहा आपका जिससे चाहे उससे कीजिए। मौला ने ईसाइयों की तरफ नज़र उठाकर देखा और कहा कि पहला सवाल तुम लोगों से है। देखिए, उसूल दीन में भी पहला हुक्म तौहीद का है और यहाँ पर तौहीद की ही नफ़ी की जा रही है। तौहीद की शराइत वाले ने तौहीद को ही उठाया और कहा, पूछा उनसे, तुम जनाब ईसा को मानते हो? कहा हाँ हम मानते हैं। कहा क्या मानते हो? कहा हम परवरदिगार आलम को मानते हैं और जनाब ईसा को इब्नुल्लाह मानते हैं, यानी अल्लाह का बेटा। कहा अच्छा, तुम उन्हें अल्लाह का बेटा मानते हो, लेकिन मैं भी हज़रत ईसा को मानता हूँ, लेकिन वो नबी अल्लाह थे, वो अब्द परवरदिगार आलम थे, मैं उन्हें अब्द परवरदिगार आलम मानता। क्या आपका नज़रिया आपकी तरफ है, मैं हमारा नज़रिया हमारी तरफ है, आप जो चाहे माने हम जो चाहे माने? कहा नहीं, ऐसा नहीं होता है। कहा फिर भी, कल तुम चाहो तो मैं तुम्हारी ही तरीक़े से तुम्हें जवाब दे सकता हूँ। कहा बिल्कुल। अब मौला ने इरशाद फरमाया, मौला कहते हैं कि जनाब ईसा के लिए मैंने सुना है कि ना वो नमाज़ पढ़ते थे, ना वो रोज़े रखते थे, उनके कुछ भी नहीं करते थे। तो उन्होंने कहा ईसाइयों ने कि जिन्हें जनाब ईसा के बारे में सुनकर बहुत ही गुस्सा आया और फौरन बोल पड़े, ए बंदे बुजुर्ग, तुझे किसने इस्लाम का प्रचार, किसने आलम में दीन बना दिया? तू जानता नहीं है कि जनाब ईसा की कोई रात ऐसी नहीं गुजरी कि जिसमें उन्होंने इबादत परवरदिगार आलम ना की हो, उन्होंने सजदे परवरदिगार आलम ना किया हो, कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा जिसमें उन्होंने रोज़ा ना रखा हो। मौला मुस्कुराया और मुस्कुरा कर कहा, यानी तुम मानते हो कि ईसा ने इबादत की? तुम मानते हो? कहा हाँ हम मानते हैं। तो कहा इबादत करने वाला अब्द परवरदिगार आलम हुआ करता है, इब्नुल्लाह नहीं हुआ करता। क्या कहने इमाम के, लाजवाब कर दिया। जैसे ही मौला ने अपनी बात तमाम की, मौला ने कहा अब तुम लोग सवाल कर लो। कहा मौला अब तो कोई सवाल बाकी ही नहीं रहता, हम जिस तौहीद का हम जिसको मानने वाले थे, जिस तौहीद की नफ़ी करने वाले हम थे, आपने उसे ही ख़त्म कर दिया। हम तो उन्हें इब्नुल्लाह जानते थे, हमने उन्हें अब्दुल्लाह बता दिया। फिर ये बात बयान हो गई। अब मौला ने कहा किसकी तरफ रुख किया? यहूदियों की तरफ। मैं और आप सब जानते हैं कि कुरान बलाग में सबसे ज़्यादा जनाब मूसा की कौम का जिक्र है। और इरशाद हुआ मौला का, मौला ने कहा कि जो उनका सबसे बड़ा था ना, उससे कहा खोल अपनी किताब, यानी तौरात खोल। तौरात खोली, तौरात खोलते ही मौला ने कहा अब सबको बता कि मेरी तौरात की तिलावत कैसी है। अज़ान मज़ूम, आप सब जानते हैं कि तौरात का नुज़ूल इब्रानी ज़बान में है,
और वो मासूम ही क्या कि जो उस अंदाज में जवाब ना दे पाए। अल्लाह कायनात भी तो यही कहते थे कि मैं तौरात वालों का फैसला तौरात से, ज़बूर का ज़बूर से, इंजील वालों का इंजील से, कुरान वालों का कुरान से करूँगा। तो ये भी तो वक्त का अली है ना, ये भी उसी तरह कर रहा है। क्या हुआ? फौरन ही मौला ने कहा खोल। मौला ने तिलावत करना शुरू करी। जैसे ही मौला ने तिलावत करना शुरू की, उसने किताब बंद करके मौला की तरफ देख कर कहा, इतनी बेहतरीन इब्रानी जबान की तिलावत हमने आज तक नहीं सुनी जैसी हमने आपसे सुनी। मौला ने कहा डरता क्यों है, तौरात को खोल। जैसी तौरात को खोला और मौला ने कहा अपने दाने हाथ की तरफ लिखी हुई पहली सतर, मौला ने तिलावत करना शुरू की और जैसे ही तिलावत की ना, वो परेशान हो गया, जुज़ की हालत में आ गया और पूछता है, ए फर्जंद, ए फर्जंद रसूल, आपको कैसे मालूम हुआ, किस तरह मालूम हुआ कि ये क्या है, कि मैंने कौन सा सफ़ा खोला, कौन सी आयत खोली, आपको कैसे मालूम हुआ? क्या तुम अभी मुझे जानते ही नहीं हो? वही वाली बात है ना, इमाम को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती मेरी और आपकी तरह, इमाम के पास इल्मे लदुन्नी हुआ करता है। और मौला ने इरशाद फरमाया था कि तुम लोग अपने जनाब मूसा के बाद आने वाले जितने भी अंबिया हैं उनको मानते क्यों नहीं हो? कहा बस हमारा ईमान उन्हीं तक है। कहा अगर मैं तुम्हारी ही किताब से उसे निकाल दूं कि वो तमाम तर लोगों के मौजज़ात बता दूं, वो तमाम तर अंबियाओं के, क्योंकि वो तो इसी के मुनरिफ थे ना, वो कहते थे हमने इनके मौजज़ात ही नहीं देखे, उनके बाद आने वाले ने कोई मौजज़ात ही नहीं दिखाए। जनाब मूसा के पास दो मौजज़ात थे, उन्हें जनाब ईसा ने दिखाए तो का क्या दिखाए, उन्हें कहा वो मुर्दों को ज़िंदा किया करते थे, उससे बड़े उससे बड़ा उनके पास मौजज़ा था, मिट्टी में जो परिंदे बनाया करते थे उसमें रूह फूंक दिया करते थे, कुंभ जिंदा कहकर जिंदा कर दिया करते थे। कहा अगर मैं बता दूं तो मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि जानते नहीं हैं कि सामने उनके कौन खड़ा है। बस फौरन ही मौला ने जो तिलावत की थी आयत अदर मासूम, ये अयून अखबार रज़ा में भी मौजूद है और अत्तौहीद जो एक किताब है उसमें भी मौजूद है। इसका मौलाना अली रज़ा रिज़वी ने जो है वो इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन की है अत्तौहीद की, तो उस किताब में भी ये तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं कि जिसमें उन्होंने बयान फरमाया। मौला फरमाते हैं ना कि परवरदिगार आलम उसमें ये इरशाद फरमा रहा है कि हमने मूसा के बाद पहली वही कहाँ आई हमारी, जनाब मूसा के ऊपर पहली वही कहाँ आई, वहाँ आई कि जबले तूर था, सीन यानी फिर कहाँ पर, सैरिया यानी वो जगह कि जिसे इंग्लिश में सारिया कहते हैं, और ये सारिया के नाम से ये एक जबले सारिया है, जबले तूर, जबले सारिया, और फिर उसके बाद आखिरी उन्होंने कहा कि आखिरी जबले फारान है। कहा ईसा पे वही आई, वहाँ पर ये तुम्हारी किताब में लिखा है, और फिर आखिरी हुज्जत परवरदिगार आलम यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जो आखिरी वही नाजिल कर रहा है वो फारान की पहाड़ियों में, और फारान की पहाड़ियाँ कौन सी पहाड़ियाँ, वो मदीने की तमाम, मक्के की तमाम वो पहाड़ियों हैं कि जहाँ पर गारे हिरा मौजूद है, जहाँ पर परवरदिगार आलम ने वही नाजिल फरमाई। और इसका दावेदार रसूल बरहक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई नहीं है। कहा तमाम तो इसमें मौजूद है। कहा तू इन्हें कैसे जानता है? कहा मैं वही हूँ कि मैं तुझे बताना चाहता हूँ, इसी नबी का जिक्र है कि इसको मूसा से नस्बत होगी, इसके वसी को ऐसी ही नस्बत होगी जैसे मूसा को हारून से थी, और इसके भी मूसा की तरह 12 वसी होंगे। कहा कि इतना सब कुछ आप कैसे जानते हैं? मौला इमाम रज़ा कहते हैं तुम जिस नबी का कहो मैं उस नबी का मौजज़ा तुम्हें दिखाने के लिए तैयार हूँ। कहा इतना कुछ आप दावा कैसे कर सकते हैं, आप आखिर हैं कौन? कहा कि मैंने तुम्हें बताया ना कि आखिरी ज़माने का जो मोहम्मद होगा यानी आखिरी ज़माने का जो नबी होगा उसके 12 वसी होंगे, उन 12 वसीयों में से 8वां वसी मैं इमाम अली रज़ा हूँ। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। अब क्या हुआ, सब लाजवाब हो गए। और अज़ान मासूम एक बेहतरीन बात बताऊं आपको, ये जो मौला ने आयात तिलावत की थी ना, अगर आप इन्हें जाकर सर्च करें, ये हद हुकूक में 11 से लेकर 19 तक ये आयात मौजूद हैं। और हमने सोचा कि तौरात तो अब
तहरीफ हो चुकी है, उसमें तब्दीलियाँ आ चुकी हैं, तो अब पता नहीं मौजूद होगी या नहीं होगी। ये भी मेरी और आपकी मारिफत के लिए परवरदिगार आलम के ने मुझे और आपको ये दिखाने के लिए 1200 साल पहले जो 8वें अली ने दिया था वो आज तक तहरीफ ना हो सका। यानी उस वक्त भी हुज्जत खुदा ये जानता था कि इसमें तहरीफ की जाएगी, लेकिन बाकी रहने वाली आयतें ये हैं। आप किसी के भी सामने ये आयत रख दें तो वो ये जान ही नहीं पाएगा यहूदी के इसका मिज़दाक कौन है। ये है उन्हीं की किताब से। इतना परेशान हुआ मामून, परेशान की हालत में खड़ा हुआ और कहा, बस इससे ज़्यादा मैं अपने वली अहद की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता, और अपने तख्त से पैर पटकता हुआ नीचे उतर गया। और जो दरबारी जिसे मौला ने कहा था ना कि शक्ल मेरी नहीं बल्कि मामून की देखने वाली होगी, तो मौला ने उससे फरमाया, देख मैंने तुझसे कहा था ना शक्ल मेरी नहीं मामून की देखने वाली होगी। वो हारे हुए उस सिपाही की तरह दौड़ा कि वो क्या चाहता था, वो तज़लील इमामत चाहता था। जैसे ही ये मनाजरा हुआ एक एक करके तमाम तर दीन अफकार के लोग इमाम के सामने आए, और इमाम के सामने आकर अपनी तमाम तर सवालात को उनके आगे रखा। और समान सवालात जब उनके आगे रखे गए और मौला ने हर एक को जवाब दिया, मौला कहते थे ना तौरात का, तौरात इंजील का, जो तुम किताब कहोगे जो तुम्हारे लिए मुस्तनद है मैं उससे जवाब दूंगा, और अगर तुम किसी किताब को नहीं मानते तो मैं अक्ल इंसानी पे जाकर ही तुम्हें जवाब दूंगा। तो सदारे मासूम, उसके बाद उन लोगों ने कहा कि आप आलम के तमाम तर इल्म आपके पास मौजूद है। तभी तो आले मोहम्मद का ये लकब है ना, क्या है कि आप आलम आले मोहम्मद हैं। आप लोगों के पास तमाम इल्म मौजूद है, तमाम आलम का इल्म मौजूद है। क्यों? क्योंकि परवरदिगार आलम जो कुरान बलागत में कह रहा है ना कि इसमें तमाम कुछ को तर्क का इल्म मौजूद है, तो उसी की अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल रैब फ़ी हुदल मुत्तकीन की उस आयत में ये बता रहा है कि ये बेऐब किताब है, और एक एक चीज़ का इल्म मौजूद है, और हिदायत है उनके लिए कि जो मुत्तकीन है, तो इमामुल मुत्तकीन के लिए हमें इसी दर पर आना पड़ेगा। ये तमाम 12 के 12 या यूं कहिए 14 के 14 बेहतरीन मासूम हैं। ज़र मासूम, उन जैसा कोई नहीं है। मौला फरमाते हैं, मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि अगर तुम परवरदिगार आलम की अतात नहीं करते तो तुम लोग हरगिज़ हम में से नहीं हो। अल्लाह मासूम, ये मेरा और आपके अंदर ये जो जोश मौजूद है ना आज इतने बड़े मजमे के सामने मनाजरा करने का, तो बेशक इसके पीछे इमाम रज़ा मौजूद है। मौला ने कहा था, ए शबीब के बेटे, ये याद रखना अगर तुम जन्नत में हमारे साथ होना चाहते हो तो हमारी खुशी में खुशी और हमारे गम में गमगीन हो जाओ। और आखिरी मौला का ये फरमान बताती चलूँ कि मौला ये इरशाद फरमाते हैं मौला इमाम रज़ा कि देखो, अपने घरों में अपनी तमाम तर मजालिस में ज़िक्र हुसैन को कभी कम ना होने देना। क्यों? क्योंकि जिस तरह इन लोगों ने गदीर और फिदक को भुला दिया, ये लोग आशूर को भी भुला देंगे। और परवरदिगार आलम का एहसान है कि आज उन्होंने हमें एक ऐसे मीडियम पे, एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे लाकर खड़ा कर दिया है कि जहाँ पर हम अपनी बात अपने तमाम तर लोगों तक पहुँचा सकते हैं। अज़र मासूम, आज 11 ज़िक़द इमाम से ये दुआ है, उस इमाम से कि जो तिब्बे इमाम रज़ा का वारिस यानी है ही तिब्बे इमाम रज़ा, कि मैं और आप जो छोटी छोटी बीमारियों के लिए बैठे हुए हैं ना बाखुदा, इसमें तमाम तर शिफा मौजूद है तिब्बे रज़ा में। और उस दर का क्या कहना कि जो दरी शिफा का है, जो ज़ामिने आहू है, कि जो गरीबुल गुराबा है, ऐसा गरीबुल गुराबा यकीन जानिए कि जब उसके रोज़े की तरफ नज़र उठती है ना तो देख कर होता है कि ए अली रज़ा, ये गरीबुल गुराबा जो अपने वतन से दूर आ गया था। आखिर में इस शिफा देने वाले से यही दुआ करूंगी कि मालिक, हम सब को अपने हिफ्ज़ो अमान में रख, हमारी जवानों की हिफाजत फरमा,
हमारे बुज़ुर्गों की हिफाजत फरमा, हमें तमाम तर बीमारियों से निजात फरमा। ये जो वबा मेरे और आपके इर्द गिर्द फैली हुई है, जिसे हम कोविड कह रहे हैं, परवरदिगार आलम इससे हम सबको निजात दिलाए और हम सबको आलम अरवाह में, आलम के ऐसे मकाम पर कि जब लोग एक दूसरे के नहीं होंगे, उस महशर के मकाम पर, बरज़ख के मकाम पर, दोनों जगह आप लोगों की शिफात नसीब फरमाए। 14 मासूमीन की छाँव में हमें रखे, जैसे ही वक्त की हुज्जत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम मेरे और आपके सामने आए, हम लोग लब्बाई का या इमाम कहते हुए उसमें शामिल हो जाएं। मालिक, इस दुआ के साथ मैं इख्तिताम करूँगी कि मालिक हम सबको एक ऐसा घर अता फरमा, ज़िक्र शब्बीर, जहाँ रोज़ो शाम हो, और हो जब ज़हूर महती तो उनका एक शब हमारे ख़याम। वस्सलाम। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंता तवाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम।